हेलो फ्रेंड्स, मैं अरुण यादव और आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए इनपुट आउटपुट पोर्ट्स एंड कनेक्टर्स। कंप्यूटर में कौन कौन से पोर्ट होते हैं, कौन कौन से कनेक्टर्स होते हैं, उनके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो जैसा कि आप लोग इस फिगर में देख रहे हो, ये सारे क्या हैं, आपको कनेक्टर्स जो भी हैं या पोर्ट्स जो भी हैं, इनपुट आउटपुट या उससे जो भी रिलेटेड पोर्ट्स हैं कंप्यूटर में, वो सारे आपको या तो बैक में मिल जाएंगे या फिर कुछ इसके हो सकता है फ्रंट में मिले, कुछ आपको बैक में मिले। तो बात करते हैं होता क्या है, पोर्ट्स और कनेक्टर क्या होता है। कंप्यूटर पोर्ट्स आर द पॉइंट्स वेयर एक्सटर्नल डिवाइसेस और पेरिफेरल कनेक्ट्स टू अ कंप्यूटर। यानी कह रहा है पोर्ट वो जगह होती है जहाँ से हम क्या करते हैं, किसी भी पेरिफेरल डिवाइस को कंप्यूटर से कनेक्ट करते हैं। दीज पोर्ट्स आर अवेलेबल एट द रेयर और फ्रंट ऑफ द कंप्यूटर। कह रहा है कंप्यूटर के या तो ये पीछे होते हैं या फिर कुछ पीछे और कुछ आगे भी मिलते हैं। सम इम्पोर्टेंट पोर्ट्स आर डिस्कस्ड इन द डिटेल बिलो। तो कौन कौन से हैं जिसको हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहला है सीरियल पोर्ट। तो सीरियल पोर्ट क्या होता है दोस्तों, सीरियल पोर्ट डेटा ट्रेवल्स वन बिट एट अ टाइम थ्रू अ सिंगल वायर। कह रहा है कि सीरियल पोर्ट में जो डेटा होता है, जैसा कि आप लोग यहाँ फिगर में देख रहे हो, एक एक बिट क्या कर रही है, एक सिंगल वायर के थ्रू वन बाय वन होती हुई क्या होती हैं, ट्रांसफर होती हैं। जब सारी बिट्स ये वन बाय वन होकर एक ही वायर से ट्रांसफर होंगी तो सिंपल सी बात है, इसमें ट्रांसमिट होने में टाइम ज़्यादा लगेगा, तो इसकी स्पीड क्या हो जाती है, स्लो हो जाती है। तो क्या कह रहा है, द डेटा ट्रांसमिशन स्पीड इज क्वाइट स्लो। सीरियल पोर्ट आर कॉमनली नोन एज कम्युनिकेशन पोर्ट। कम्युनिकेशन पोर्ट आर कॉम पोर्ट और RS-232C पोर्ट्स, इसका कॉम पोर्ट के नाम से जानते हैं या फिर RS या RS-232C पोर्ट के नाम से भी हम इसको जानते हैं। तो इसके थ्रू कौन कौन सी डिवाइसेस कनेक्ट होती हैं, माउस और मॉडेम, ये सारी क्या होती हैं, यानी सीरियल पोर्ट के थ्रू मॉडेम और माउस को हम क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं कंप्यूटर से। नेक्स्ट पोर्ट जो है आपका क्या है, पैरेलल पोर्ट। इसके बारे में बात करते हैं। पैरेलल पोर्ट क्या होता है, these ports were earlier used to connect printer to the computer system। कह रहा है ये जो पोर्ट होते हैं स्टार्टिंग में कंप्यूटर में प्रिंटर्स को कनेक्ट करने के लिए यूज होते थे। A parallel port can send 6 bits at a time simultaneously। simultaneously का मतलब साथ में। यहाँ पे आपको फिगर में भी देख रहे हो, यहाँ पे बहुत सारे क्या है, पतले पतले वायर हैं और ये एक साथ क्या कर सकते हैं, 1 बाइट डेटा को एक ही साथ में एक ही बार में ट्रांसफर कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, इसका जो थोड़ा सा कॉस्ट है वो ज़्यादा होता है कंपैरेटिवली सीरियल पोर्ट के, मगर इसमें जो डेटा का स्पीड होता है वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, क्योंकि एक ही साथ सारे क्या होते हैं, डेटा ट्रांसफर हो जाते हैं सिमिल्टेनियसली। एक पूरा बाइट आप एक ही बार में बिट सेंड कर सकते हो। यहाँ पे सेंड करने में क्या होगा, 1 बाय 1 करके एक एक बिट करके ट्रांसफर होता है। यहाँ पे एक बार में एक बाइट होता है। यहाँ पे डिफरेंस देख लीजिएगा, ये आपका कनेक्टर है और ये आपका क्या कहलाता है, पोर्ट। पोर्ट मतलब वो कंप्यूटर का भाग जिसमें आप जहाँ जो सॉकेट है, ठीक है, और ये क्या है आपका प्लग। आप समझ सकते हो। अब बात करते हैं हम लोग PS2 पोर्ट के बारे में। PS2 पोर्ट क्या होता है, PS2 पोर्ट के थ्रू हम लोग जनरली कीबोर्ड या माउस को कनेक्ट करते हैं। जैसे आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ये माउस के लिए है पोर्ट और ये आपका क्या है, कीबोर्ड को कनेक्ट करने के लिए पोर्ट है। PS2 पोर्ट, दिस इज अ राउंड पोर्ट फॉर प्लग इन कीबोर्ड और माउस। इट हैज़ अ PS2 केबल विथ अ मिनी डिम कनेक्टर। कह रहा है ये PS2 पोर्ट का केबल है और इसमें ये मिनी डिम कनेक्टर लगा हुआ है। इसके थ्रू हम क्या करते हैं, इसको कनेक्ट करते हैं। इनफैक्ट सम कह रहा है कि आज, और ये जो पोर्ट्स हैं एक्चुअली ये बहुत पहले यूज हुआ करते थे स्टार्टिंग में, जो 90s में या 2000 में जो कंप्यूटर आते थे उसमें। आजकल जो कंप्यूटर आते हैं उनमें इनका यूज हम लोग नहीं करते हैं। उनमें हम किसका यूज़ करते हैं, USB पोर्ट का यूज़ करते हैं। USB पोर्ट आप लोग को देख के मालूम हो गया होगा, ये पोर्ट आजकल आप लोग देखते होंगे, या मोबाइल चार्जिंग में हो या लैपटॉप में कुछ कनेक्ट करना हो, पेन ड्राइव वगैरह, ये सारी चीज़ें USB की आजकल आ रही हैं। USB फुल फॉर्म क्या होता है, यूनिवर्सल सीरियल बस। ये इसका फुल फॉर्म बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो आप लोग याद रखिए, USB का फुल फॉर्म यूनिवर्सल सीरियल बस। पोर्ट इज अ स्टैंडर्ड केबल कनेक्शन इंटरफेस अवेलेबल ऑन पर्सनल कंप्यूटर एंड सम अदर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस टू डेटा कम्युनिकेशन। इट इज़ अ सिंगल लो कॉस्ट प्लग एंड प्ले कनेक्टर। कह रहा है ये बहुत ही चीप होता है और आप एक बार प्लग कीजिए और अपना आप काम करने लगिए। इसमें आपको बताना नहीं पड़ता हार्डवेयर को कौन सा
हार्डवेयर आपने कनेक्ट किया है, यानी एक ही USB पोर्ट है, उसके थ्रू आप पेन ड्राइव भी कनेक्ट कर सकते हो, उसी के थ्रू आप मोबाइल भी कनेक्ट कर सकते हो, उसी के थ्रू आप पोर्टेबल हार्ड डिस्क है, जो भी चीज़ें हैं वो सारी कनेक्ट कर सकते हो। इसके लिए जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो अपने आप डिटेक्ट करता है कि कौन सा किस टाइप का हार्डवेयर आपने कनेक्ट किया है USB पोर्ट के थ्रू। अब बात करते हैं हम लोग इंफ्रारेड पोर्ट और ब्लूटूथ पोर्ट के बारे में। ये दोनों पोर्ट बहुत ही फेमस हैं और बहुत ज़्यादा पूछा भी जाता है। तो इंफ्रारेड पोर्ट जो होता है वो क्या होता है, इन दिस पोर्ट डेटा इज ट्रांसमिटेड थ्रू इंफ्रारेड वेव्स। इंफ्रारेड वेव के थ्रू हम इसमें डेटा पोर्ट, इस इंफ्रारेड पोर्ट में हम क्या करते हैं, डेटा को ट्रांसफर करते हैं। और ब्लूटूथ पोर्ट में क्या होता है, डेटा को शॉर्ट रेंज के लिए, शॉर्ट रेंज में हम लोग कनेक्ट करते हैं, उसके थ्रू क्या करते हैं, डेटा ट्रांसफर करते हैं। इंफ्रारेड पोर्ट में क्या होता है, इसका एग्जांपल लें हम बताएं तो आपका जो टीवी का रिमोट वगैरह होता है, सबसे ज़्यादा जो रिमोट वगैरह होते हैं उसमें ये इंफ्रारेड यूज होती हैं। फॉर इंफ्रारेड ट्रांसमिशन द डिवाइस एंड द कंप्यूटर बोथ मस्ट हैव इंफ्रारेड पोर्ट। सिंपल सी बात है, दोनों में पोर्ट होना चाहिए। और जो ब्लूटूथ होता है वो किस टेक्नोलॉजी पे काम करता है, दिस टेक्नोलॉजी यूज रेडियो वेव्स टू ट्रांसमिट डेटा बिटवीन एनी टू डिवाइसेज। यहाँ पे क्या होती हैं, रेडियो वेव्स का यूज होता है और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, इंफ्रारेड वेव्स का यूज करते हैं। ये दोनों में डिफरेंस है जो पूछा जाता है। दिस अलाउ कंप्यूटर एंड पेरिफेरल टू कम्युनिकेट सीरियल ओवर अ इंफ्रारेड। यहाँ पे जो ट्रांसफर होता है वो क्या होता है, सीरियली होता है। सीरियली मतलब 1 by 1 करके डेटा को क्या करते हैं हम लोग, ट्रांसफर करते हैं। किसमें, इंफ्रारेड पोर्ट में। तो ये थोड़ा सा स्लो भी होता है। द रिमोट कंट्रोल ऑफ आवर टीवी सेट्स यूज द सेम टेक्नोलॉजी। अभी हमने आपको बताया, तो ये है। और यहाँ पे क्या होता है, द डिवाइसेज दैट आर ब्लूटूथ इनेबल्ड कंटेन अ स्मॉल, इसमें छोटा सा चिप होता है जो कम्युनिकेशन को इनेबल करने के लिए यूज होता है। ये दोनों में लगा होता है। और फिर बात करें यदि हम, तो ये क्या रहा है, फॉर वायरलेस डेटा कम्युनिकेशन बिटवीन कंप्यूटर एंड वेरियस पेरिफेरल डिवाइसेज वी यूज इंफ्रारेड। सिंपल सी बात है, इसमें वही है दोनों चीज़ों में कि शॉर्ट रेंज के लिए यूज होता है। जो आपका ये इंफ्रारेड पोर्ट है ये भी शॉर्ट रेंज के लिए यूज होता है, ब्लूटूथ भी शॉर्ट रेंज के लिए यूज होता है। इन दोनों में डिफरेंस क्या है, तो इंफ्रारेड में इंफ्रारेड का यूज होता है, ब्लूटूथ में हम लोग रेडियो वेव्स का यूज करते हैं। ठीक है, इसके लिए आपको क्या होना पड़ेगा, दोनों डिवाइसेस को आमने सामने रखना जरूरी है। और इसमें ऐसा कुछ नहीं है, आप कहीं भी थोड़े उस एक पर्टिकुलर रेंज होती है, उस रेंज में यदि आप हो तो डेटा को आप ट्रांसफर कर सकते हो। ठीक है, इसकी स्पीड क्या होती है, हाई होती है, क्योंकि यहाँ पे डेटा जो है बहुत सीरियली ट्रांसफर नहीं होता है। यहाँ पे डेटा क्या होता है, सीरियली ट्रांसफर होता है। और इसकी स्पीड क्या होती है, ब्लूटूथ की स्पीड फास्ट होती है और इंफ्रारेड की स्पीड क्या होती है, स्लो होती है। ओके गाइस, तो दिस वाज ऑल अबाउट द पोर्ट्स एंड कनेक्टर्स।